हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। तो ये है वॉशिंग मशीन। और वॉशिंग मशीन जो था हमारा पुराना वाला वो खराब हो गया था। ये हमने नया भागलपुर से लाया है और ये कितने का आया और ये क्या है वो हम आपको बताते हैं। इसको 70 का बोलते हैं, ठीक है। और इससे बड़ा 100 का आता है। और ये देखिए बिल्कुल बेहतरीन चलता है। 4 साल 5 साल आसानी से चल जाएगा। और इसकी कीमत की बात करें तो ये 6500 रुपये का है। और इसके साथ में क्या क्या है वो आपको हम दिखाते हैं। इसके साथ में ये वार्सल वगैरह है, ये टाइट करने वाला है, ये रेंच है। उसके बाद ये है फिल्टर पानी के लिए, इसका चक्री है, पाइप है, यानी पूरा सेट। ये हमने बुश अलग से लाया है कि कट जाता है तो ये बुश आप अलग से फिर लगा सकते हैं। और बाकी ये पूरा सेट है। चलिए इसको फटाफट फिटिंग करते और चलाकर दिखाते हैं।